हेलो दोस्तों, एस के इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों इंटेक्स का मेरे पास एक ये टावर रिपेयर होने के लिए आया है। अभी मेरे पास 2 से 3 दिन पहले एक बोर्ड और आया था, वो भी सेम इंटेक्स वाले बोर्ड का था, मतलब इसी तरह के होम थिएटर का था बिल्कुल। अब इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है, जैसे ही मतलब इसमें साउंड मतलब पावर दे रहे हैं तो इसमें साउंड में हूँ सी हो रही है। अब देखेंगे क्या कमी है। देखो ये इसकी पावर लीड है, लाइन दी, सीरीज बल्ब थोड़ा सा ग्लो करता है, ये देखो इस तरह से हूँ सी हो रही है इसमें। और इसमें कोई साउंड भी नहीं आता है अगर इसे चलाते हैं, ठीक है। ये देखिए आपको आवाज़ आ रही होगी, हूँ सी और दोनों साइड हो रही है। तो चलिए देखिए दोस्तों, इसका बोर्ड को सबसे पहले क्लियर कैसे करेंगे, कैसे ठीक करेंगे। मतलब इसमें सरसराहट की साउंड है। और कस्टमर का ये कहना था इसमें लाइट तेज आई थी, भड़ देसी बोला था, बहुत तेज साउंड आया था कुछ। तो चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं IT 1200 SUF इसका मॉडल नंबर है, इंटेक्स का है। चलिए इसको खोलते हैं, देखते हैं। और बोर्ड की कंडीशन कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है। अभी जो इससे पहले हमारी 2 दिन पहले वीडियो आई थी, उसमें अंदर भी ऐसे ही बोर्ड था, उसमें हमने नए कैपेसिटर वगैरह लगाए थे। ये तो बोर्ड तो सेम सा है, लेकिन इसमें किसी ने पहले देकर रखा है। देखिए यहाँ पे एक कैपेसिटर भी फटा हुआ है, ठीक है। चलिए इसके सारे चैनलों को चेक करेंगे और सारी सप्लाई चेक करेंगे। इस बोर्ड को हम पूरा प्रॉपर यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं और अपने सेटअप पे रखते हैं और आपको दिखाते हैं। दोस्तों मैं पहले आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। बहुत से भाई अगर ये सोचने लगे कि वो यही बोर्ड है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ उसके ट्रांसफार्मर का ये कनेक्टर भी कटा हुआ था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बोर्ड वो अलग है। देखो अंदर से दिखा दे रहा हूँ, इसमें ट्रांसफार्मर परमानेंट लगा हुआ है। और उसमें क्या था कि ये जो ये वाला कनेक्टर था ये भी निकल गया था, उसका परमानेंट टूट गया था। और यहाँ से आप देख सकते हैं ये वाली जी की भी परमानेंट लगी हुई है। और ये कैपेसिटर कंपनी से ही लगा हुआ है इसके अंदर, ये वाला, और ये अलग से लगा रखा है किसी ने। उसके ट्रैकिंग में फ़र्क था, मतलब उसमें काम हुआ हुआ था। ये बोर्ड वो नहीं है। कभी बहुत से भाई ये सोच रहे हैं। और देख सकते हैं ये वाला जो है ये अभी तक हटा भी हुआ भी नहीं है अभी तक एक बार भी कनेक्टर। तो चलिए अब हटा लेते हैं इसको। तो हमने इसके सारे कनेक्टर निकाल लिए हैं, सर्किट को यहाँ पे रख लेते हैं और हम इसके नीचे रखेंगे रबड़ इसको रिपेयर करने के लिए। और जब हम किसी भी सर्किट को रिपेयर करते हैं ना, ज़्यादातर हम उसके नीचे इंसुलेशन रबड़ लगा करके और हम इसकी जो मेन वोल्टेज है वो वोल्टेज दे करके इसे चेक करते हैं। तो हम फिलहाल इसमें यहाँ पे 12 0 12 का ट्रांसफार्मर ले लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सिर्फ ऑपरेट करना है हमें, इससे ज़्यादा बजाना बुझाना नहीं है, ठीक है। बजा उसमें लेंगे। अब इसमें क्या है कि ये जो यहाँ पे कनेक्शन लाइन देख रहे हैं ना, ये ट्रांसफार्मर मेन ट्रांसफार्मर की ये 3 पिन, यहाँ पे इनके कनेक्शन करते हैं और कैमरे को ज़रा सेट करते हैं। तो हमने दोस्तों इसको जो है ना यहाँ पे अभी ट्रांसफार्मर से कनेक्ट कर लिया, इसको लाइन देते हैं। अगर हम इसे लाइन दे रहे हैं तो अब हम इसमें एक स्पीकर कनेक्ट करके देखेंगे। स्पीकर कनेक्ट करने के लिए वही है जैसे हमने पहले वाले PCB में देखा था। ये पहले इन्हें हटा लेते हैं यहाँ से, ये जो वायर है इनको हटा लेते हैं। और यहाँ पे क्या है कि पहले इसको बंद कर लेते हैं थोड़ा सा, ये एक्स्ट्रा जो वायर लगे हुए हैं इनको हटा लेते हैं सभी को, जो काम करने में आसानी हो। अब यहाँ पे ग्राउंड देंगे, हमने ग्राउंड दिया यहाँ से क्योंकि यहाँ पे स्पीकर की आउटपुट है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, ये जो 4 पॉइंट है ना, ये जो 4 पॉइंट है यहाँ पे L+L- R-R+। तो बीच में जो है तो वो ग्राउंड से, इन रेजिस्टेंस से ग्राउंड से होकर के आ रहे हैं। दोनों रेजिस्टेंस बिल्कुल सेम है, सीरीज़ में लगी हुई हैं। और साइड साइड में जो है इनके एमीटर से आए हुए हैं। एक चैनल ये है, एक चैनल ये है। इसका एमीटर इसके यहाँ पे है, इसका एमीटर इसके यहाँ पर है, ठीक है। तो चलिए इसको कर लेते हैं कनेक्ट। पहले यहाँ पे करेंगे एक चैनल को कनेक्ट, इस चैनल को यहाँ से कर लेंगे, ऑन करते हैं। देखो साउंड तो आ रहा है, लेकिन एक इसमें सरसराहट भी है बैकग्राउंड में। तो ये किस वजह से है दोस्तों, अब यहाँ पे आपको दिखाता हूँ मैं। ये दोस्तों ये जो फिल्टर कैपेसिटर फटा हुआ है ना, ये जो हमारा फिल्टर कैपेसिटर फटा हुआ है, ये आपको पहले तो ये देखना है कि ये गलत लगा हुआ है या सही लगा हुआ है, या इसका नंबर सही है या गलत है। दोस्तों यहाँ पे बहुत से भाई कैपेसिटर तो लगा देते हैं, लेकिन वो ये नहीं देखते कि हमें कितने वैल्यू का लगाना है, कितने वोल्टेज का लगाना है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो कैपेसिटर लगा हुआ था ये यहाँ पे 25 वोल्ट 4700 MF का लगा रखा था। किसी ने देख लिया, हाँ बड़ा आया भाई लगा दो। अब मैं आपको दोस्तों बताता हूँ इसमें कैपेसिटर का चयन कैसे करना है। सबसे पहले आपको यही पता होना चाहिए कैपेसिटर का चयन कैसे करना है कि इसके अंदर कितने वोल्टेज का लगेगा। क्योंकि अगर आपने गलत वोल्टेज लगाया तो भी गलत है, अगर कम वोल्ट का लगाया तो भी गलत, ज़्यादा वोल्ट का लगाया तो भी गलत, ठीक है। अब मैं बताता हूँ इसमें सही वोल्टेज का चयन कैसे करना है। मान लीजिए कि आपका ट्रांसफार्मर है
10 0 10 है, 20 0 20 है, 50 0 50 है, 30 35 40 जितना भी है उसको पहले आप नोट करो। ठीक है, उसके कम से कम 40% के ऊपर में अपना ट्रांसफार्मर से जो सप्लाई आ रही है उससे 40% ऊपर का कैपेसिटर लगाओ। अब कैसे, मान लीजिए कि आपके सप्लाई जो है सप्लाई है 30 0 30 की, तो 28 0 28 है या 25 0 25 है, तो दोस्तों उसमें आप 50 का लगा दो, 50 वोल्ट लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है। वहाँ पे लाइट मंदी भी होगी जब भी दिक्कत नहीं है, तेज़ भी होएगी जब भी दिक्कत नहीं है। तेज़ कितनी होएगी, ज़्यादा ज़्यादा 220 की जगह 300 आ जाएगी, 350 आ जाएगी, फिर भी वो 35 0 35 देगा अगर 25 0 25 होगा ट्रांसफार्मर तो। तब भी वहाँ पे कैपेसिटर उस कंडीशन में नहीं फूलेगा, ना फटेगा, ना दिक्कत आएगी, लॉन्ग टर्म में भी दिक्कत नहीं आएगी। अब इसमें 25 वोल्ट लगा रखा है और ट्रांसफार्मर की जो हमारी वोल्टेज है वो ज़्यादा हो सकती हैं। ट्रांसफार्मर की वोल्टेज ज़्यादा हो जाने के कारण से इसमें दिक्कत आई होगी। अब चलिए इसके ट्रांसफार्मर की वोल्टेज देख लेते हैं हम होम थिएटर की साइड पे जा करके। तो दोस्तों हमने यहाँ पे अभी ट्रांसफार्मर को लाइन देने के लिए यहाँ पे मेन लीड लगाई है और ये हमने मेन पावर के अंदर ट्रांसफार्मर की मेन लीड दे दी है। अब इसकी ट्रांसफार्मर की जो मेन आउटपुट है यानी कि जो हैवी वाली है ये है। अब इसके अंदर हमें ये चेक करना है कि कितनी वोल्टेज आ रही है। तो चलिए ये हमने मल्टीमीटर ले लिया, ठीक है जी, ये हमने मल्टीमीटर यहाँ रख लिया। अब हमें ये देखना है कि यहाँ पे वोल्टेज कितनी आ रही है। पहले 0 पॉइंट पे रखा, 0 पॉइंट से साइड साइड पॉइंट पे रखेंगे, ठीक है। थोड़ा सा अब आपको सही दिखाई दे रहा होगा। अब देखते हैं कितनी आ रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, थोड़ा सा देखिए एक बार, वोल्टेज अभी सही तरीके से नहीं दिखा रहा है। सीरीज तो ठीक लगी हुई है, एक बार अच्छे से देख लेंगे। ठीक है, ये हमारा मेन है। देखिए इसकी वोल्टेज बिल्कुल भी प्रॉपर ये नहीं दिखा पा रहा है, यानी ट्रांसफार्मर से अभी कंटिन्यूटी हमारी कोई भी नहीं मिल रही। तो चलिए एक बार हम ट्रांसफार्मर को एक बार चेक कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे देखा दोस्तों, ये हमारा मल्टीमीटर अगर हम बीच वाले से चेक करें तो यहाँ पे जो वोल्टेज है वो 7 8 इस तरह से दिखा रहा था, लेकिन ये करेक्ट वोल्टेज नहीं है। जो वोल्टेज है वो साइड साइड पे आ रही थी। हमने देखा फॉल्ट भी हमारा यहीं पे निकला। यहाँ पे 47 वोल्टेज दिखा रहा है, 46 दिखा रहा है, यानी कि वो एक तरह से 50 वोल्टेज है साइड साइड में, जो साइड साइड का। अगर हमने फिर बीच वाला तार को देखा तो हमने यहाँ से खींचा तो देख सकते हैं दोस्तों, ये जो बीच वाला वायर है हमारा, ये चूहों ने काट रखा है, छील सी के देखो, ये चूहों ने काट रखा है, पहले भी किसी ने इल्जाया होगा। तो आप देख सकते हैं बीच वाला तार हटा हुआ है और इसी वजह से हमारे होम थिएटर के अंदर ग्राउंड में अर्थिंग बन रही है और उसी वजह से हमारी वोल्टेज भी जो है सही नहीं बन रही। और उसमें हो क्या रहा है, हमारा साउंड की प्रॉब्लम यहीं से आ रही है। जब किसी भी ट्रांसफार्मर या उससे ग्राउंड नहीं आएगा और हमारे जो सर्किट बोर्ड है उसमें साउंड प्रॉपर नहीं आएगा, हमिंग आएगी। तो आप देख सकते हैं ये सिर्फ 2 वायर कनेक्ट थे ट्रांसफार्मर के अंदर, ये वाला वायर इसके अंदर लग ही नहीं रहा था। तो हमने देखा फिर यहाँ से चेक किया तो ये प्रॉब्लम थी। तो चलिए इसका दोस्तों ट्रांसफार्मर हम खोल लेते हैं यहाँ से। देखो, तो यहाँ पे जो है ना हमने ट्रांसफार्मर खोल लिया और यहाँ पे देखो ये क्या है भाई छी, इतनी गंदी बदबू आ रही है। और ये देखो यहाँ से काट रखा है चूहों ने, ठीक है ना। ये दिक्कत थी भाई, दिक्कत तो यहाँ से थी इसमें। ये देखो मतलब किसी ने पहले ही कटिंग पिटिंग तो कर रखी है यहाँ पे। और हालत देख लो क्या है ट्रांसफार्मर की यहाँ पे अभी, है नहीं, ये हालत है। ठीक है, ठीक है, चला देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी जो है ना यहाँ पे हम क्या करेंगे कि इसके जो ये सफाई साफ सफाई करेंगे और ये वायर को यहाँ पे जोड़ेंगे और उसके बाद देखेंगे। अब इसमें 25 0 25 था तो हमें कम से कम इसमें 40 45 की वो बैटरी, तो 40 45 का कैपेसिटर आता नहीं। तो हमें लगाना है दोस्तों इसके अंदर 50 वोल्ट का। तो चलिए अब इसको साफ सफाई कर लेते हैं, यहाँ पे ब्लोअर मार के और इस ट्रांसफार्मर का वायर भी यहाँ पे जोड़ लेते हैं। ये वायर हमें जोड़ना पड़ेगा और एक बार चेक कर लेते हैं इसे वायर को जोड़ के भी क्या कंटिन्यूटी आ भी रही है या नहीं आ रही है। अब करेंगे इस पे सोल्डर, क्योंकि यहाँ पे जो है ना जब किसी ने पहले भी कोशिश करी होगी करने की, सोल्डर करा नहीं तो दिक्कत तो आएगी।
खींच दिया है तार किसी ने। चलो अब एक बार मल्टीमीटर से आप चेक कर लेते हैं, कंटिन्यूटी चेक करेंगे और वोल्टेज देकर भी चेक करेंगे। तो यहाँ हमारी मेन लाइन, ठीक है, और यहाँ पे हमारा एक कनेक्टर। पहले बीच वाले से जो है ना वोल्टेज नहीं आ रही थी, 7-8 ही आ रही थी। अब देखेंगे तो यहाँ पे देखो 23.54 के आसपास, यानी कि वही 25,025 देंगे, 220 वोल्ट देंगे। ये देखो 23 अब आ रही है बिल्कुल सही। तो अब ये जो है ना हमारा ट्रांसफार्मर चलने के लिए रेडी है। तो यहाँ पे जो ये वोल्टेज मिल रही है बिल्कुल ठीक वोल्टेज है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें हम 50 वोल्ट का कैपेसिटर आसानी से लगा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसमें दोस्तों हमें वोल्टेज का कैपेसिटर लगाना है 50 वोल्ट का। तो चलिए अब दोस्तों हम क्या है कि ट्रांसफार्मर को एक बार पहले साफ ऑफ करके उसकी जगह पे लगा लेते हैं। तो दोस्तों हमने सारी चीज़ देखने के बाद अब हम क्या करेंगे कि इसमें कैपेसिटर नया लगाएंगे। आपने देखा दोस्तों हमारे ट्रांसफार्मर से अप्रोक्स ये सही चल गया था। अब जब हमारे ट्रांसफार्मर चला तो उस ट्रांसफार्मर के अंदर हमने देखा ग्राउंड हमारा कनेक्ट नहीं था। देखते हो इतने छोटे छोटे फॉल्ट की वजह से भी दिक्कत बनती है। बहुत से भाई ये देखते हैं थंबनेल में देखा कि हमिंग आ रही है, तो हर बार एक जैसा फॉल्ट नहीं होता है, हर बार चेंज फॉल्ट मिलता है, कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है हमारी वीडियो में। तो वीडियो पूरी देखा करो। और अभी इसके अंदर भी फाइनल कैप्चर डालने के बाद पता नहीं क्या लिखड़ जाए क्या ना हो जाए, हमें भी नहीं पता होता। हम तो बस ये है कि वीडियो बना रहे हैं, शुरुआत कर रहे हैं, एंड जब भी करेंगे जब भी बिल्कुल सही चल जाएगा। अब देखो जो हम इसमें कैपेसिटर डालेंगे वो डालेंगे 63 वोल्ट का। उसमें क्या है कि ये नैरो एरिया में चलेगा। नैरो एरिया का मतलब जैसे गांव देहात एरिया में अगर कोई चलाना चाहे या जनरेटर से या किसी तरह से भी तेज मंदी लाइट इन्वर्टर से, क्योंकि बहुत सी इन्वर्टर जो होते हैं स्क्वायर वेव होते हैं, साइन वेव इन्वर्टर बहुत ही कम मिलते हैं देखने को। तो दोस्तों हम इसमें कैपेसिटर लगाएंगे 63 वोल्ट का। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ओरिजिनल कैपेसिटर है मेरे पास, 63 वोल्ट का है, और इसमें काफ़ी ज़्यादा वजन है, यकीन नहीं बहुत ज़्यादा वजन है। ये देखो इसके इससे पता लगा सकते हो, ये देखो कितना ज़्यादा वजन हो सकता है इसके अंदर, ठीक है। तो अब हम क्या है कि दोस्तों इन कैपेसिटर को इसमें ऐड करेंगे। तो निगेटिव पे निगेटिव, पॉजिटिव पे पॉजिटिव ऐड करते हैं। ये कैपेसिटर बिल्कुल सेट बैठ रहे हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं एकदम प्रॉपर आ रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात भी नहीं है। ये देखो यहाँ पे बिल्कुल प्रॉपर बैठ रहे हैं। और इसकी वोल्टेज एक बार दिखाता हूँ, 63 वोल्ट 3300 यूएफ, ठीक है। मैं ये लगा रहा हूँ इसके यहाँ पे। इसमें वॉइस भी अच्छी आएगी, कि दिक्कत भी नहीं आने वाली, और साउंड वाउंड भी बहुत अच्छा आएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। तो दोनों कैपेसिटर एकदम बिल्कुल सेट आ रहे हैं इसके अंदर। तो चलिए हम दोस्तों यहाँ पे एक बार सोल्डर कर लेते हैं, इसको सोल्डर कर लेंगे। ये प्लस माइनस का ध्यान रखना है जब भी आप कैपेसिटर यूज़ करें, ठीक है। क्योंकि अगर आपने ये कैपेसिटर गलत लगा दिए, कुछ देर तक तो सही चल सकता है, उसके बाद ये अपने आप ही ब्लास्ट हो जाएगा। ये चीज़ों का बस ध्यान रखना है आपको, क्योंकि अगर ये गलत लग गया तो ये कैपेसिटर ब्लास्ट होना तय है। तो चलिएगा एक बार इसे यहाँ पे सही से हम लगा लेते हैं, ठीक है। ये हमारे कैपेसिटर यहाँ पे दोनों सेट बैठ गए हैं। एक पहले हमने एक वायर पे सोल्डिंग क्यों करी, एक कनेक्टर पे सोल्डिंग क्यों करी, इससे क्या होता है कैपेसिटर अगर मैं दोनों पे शुरू में ही कर दूंगा तो कैपेसिटर थोड़ा सा तिरछा मरछा सा लगेगा। अगर पहले एक पे करके आप कैपेसिटर को नीचे से दबा के छोड़ दोगे तो उससे क्या होगा कि कैपेसिटर एक ही बार में प्रॉपर सेट बैठ जाएगा, यहाँ पे एक बार में एकदम प्रॉपर सेट बैठ जाता है। तो देख सकते हैं हमने यहाँ से दोनों कैपेसिटर को यहाँ पे बिल्कुल सेट बिठा दिया है। ये देखो बिल्कुल प्रॉपर बैठे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम मस्त तरीके से, ठीक है। तो चलिए एक बार हम दोस्तों इसको अब एक बार बजा करके एक बार चेक और कर लेंगे, ठीक है। एक बार इसे चेक कर लेते हैं। हम यहाँ पे इसमें वोल्टेज देंगे ट्रांसफार्मर से, और हम पहले इसमें साउंड देंगे, फिर हम इसमें ऑडियो देंगे। पहले साउंड से ऐसे ही नॉर्मल चेक कर लेंगे कि आ रहा है नहीं आ रहा है, उसके बाद इसे उस पर चेक कर लेंगे सिस्टम पे लगा करके फाइनली। तो यहाँ पे हम पहले चैनल 1 चेक करते हैं, ये ठीक है। और हम चैनल नंबर 2 पे, यहाँ भी ठीक है। अब एक बार वोल्टेज कंफर्म कर लेते हैं दोनों फिल्टर कैपेसिटर पे इक्वल है नहीं है। तो यहाँ पे आप देखेंगे 17 वोल्टेज, और यहाँ पे देखेंगे यहाँ भी 17 वोल्टेज है, ठीक है। यहाँ पे हमारा प्रॉपर ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब इस सर्किट को दोस्तों हम सिस्टम के अंदर लगा करके देखते हैं क्या सिचुएशन कहती है, और सर्किट के सारे कनेक्टर वगैरह सही लगाने हैं बिल्कुल प्रॉपर तरीके से। तो चलिए इसको एक बार हम सिस्टम के अंदर लगाते हैं।
चलिए अब दोस्तों इस सर्किट को लगाते हैं। अब सर्किट को लगाने का प्रक्रिया भी समझाते हैं, क्योंकि बहुत से भाई गलती कर देंगे इसे लगाने में। अब देखो जो मेन कनेक्टर आपको लग रहे हैं कि हम ये लगा सकते हैं, पहले या तो आप सबसे पहले वो लगाओ। मैं एक तरीका बता रहा हूँ आपको। जैसे देखो हमें ये पता है हम इस कनेक्टर को लगा दें, मतलब जिस पे आप फ्री हो सकते हो वो फ्री हो जाओ। अब ये 3 पिन का है दोस्तों, 3 पिन के इसमें वो काफ़ी सारे कनेक्टर हैं। 3 पिन वाले को आपको देखना है, यहाँ पे ब्रिज रेक्टिफायर के पास है तो यहाँ ट्रांसफार्मर का ही लगेगा, तो ट्रांसफार्मर का लगा दिया हमने, ठीक है। उसके बाद ट्रांसफार्मर से यहाँ पे 2 पिन और आ रही हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ लिखा हुआ ACC और यहाँ पे 5 वोल्ट और ये ग्राउंड। तो यहाँ पे ACC कैपेसिटर यानी के लिए इनके लिए ले आया 5 वोल्ट के लिए। आप यहाँ पे देख सकते हो डायोड लगे हुए हैं, तो हमें यहाँ पे ये AC वोल्ट के लिए यहाँ पे लगा लेना है, ठीक है। ये यहाँ पे हमने लगा लिया। उसके बाद दोस्तों हमारा एक यहाँ पे चौड़ा कनेक्टर है, ये वाला। ये हमारा स्पीकर के लिए है, यानी कि स्पीकर जो हमारे इनपुट इसके अंदर लगा हुआ है एक आउटपुट के लिए। तो यहाँ पे हमारे लेफ़्ट और राइट ये वाला एक कनेक्टर है, इसमें यहाँ पे लगा देंगे, ठीक है जी। और ये एक और कनेक्टर दिया हुआ है पास में, तो ये आउटपुट के लिए, स्पीकर के आउटपुट है, तो यहाँ से आउटपुट हो रहा है। तो यहाँ पे हमें स्पीकर के आउटपुट एक हम यहाँ लगा देंगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे एक कनेक्टर बचा ये। अब 2 पिन का कनेक्टर है, ये सीधा हमारा कार्ड पे से आ रहा है, तो 5 वोल्ट की ज़रूरत होती है कार्ड को, तो हम यहाँ पे कार्ड 5 वोल्ट वाली लाइन पे लगा देंगे, क्योंकि अगर ये इधर की इधर लगा तो एक बार में ही ख़राब बोर्ड, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे 3 पिन का एक और बचा, तो 3 पिन की यहाँ पे ये है 10, तो लेफ्ट राइट ऑडियो के लिए, इनपुट के लिए, तो ये लग गया ऑडियो के लिए। तो यहाँ पे फाइनल कनेक्शन हमारे रेडी हैं। अब बचे जी 2 वायर ये। तो 2 वायर इनके लिए क्या करना है, ये हमारे एक तो है मेन ट्रांसफार्मर का, ठीक है, एक न्यूट्रल और एक है फेज़। तो हमारे यहाँ पे हमने ये लगा दी थी ट्रांसफार्मर की यहाँ पे लाइन, ये लग गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इसको सोल्डर कर लेते हैं सही से, यहाँ पे सोल्डर नहीं हुआ, सोल्डर कर लेंगे अच्छे से। ये सोल्डर हो चुका है, ठीक है। ये न्यूट्रल यहाँ पे फेज़ है, वैसे न्यूट्रल दे रखा है इन्होंने, कोई बात नहीं। और यहाँ पे दूसरे वाला हमारा जो इन्होंने फेज़ पे लगा रखा है, इस पर ट्रांसफार्मर की दूसरी लाइन लगा देंगे। ये हो गया हमारे फाइनल इसके कनेक्शन। और ये स्लीव इस पर चढ़ा देंगे, इस पर थोड़ी हीट दे देंगे, हीट स्लीव है, ठीक है जी। ये हमारे फाइनल कनेक्शन हो गए। एक बार से कर लेते हैं चेक। थोड़ा सा चेक करने के लिए मैं से यहाँ पे से रख लूँगा आराम से, ठीक है जी। एक बार इसे ऑन कर लेते हैं। हमने ऑन किया तो देख सकते हैं सेट ऑन हो चुका है। और इसमें देख लेते हैं ब्लूटूथ ब्लूटूथ है क्या नहीं है। इसके अंदर कोई ब्लूटूथ नहीं है, इसमें ऑडियो देते हैं। चलिए अब हम इसमें कोई एक फ़ोन से ऑडियो देते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों हमने इसके अंदर ऑडियो भी दी, लेकिन इसमें कोई भी साउंड नहीं आया। फिर हमने इसको कार्ड को निकाला, कार्ड तो खुल रखा था किसी ने पहले इसमें। इसमें ब्लूटूथ की यहाँ पे चिप लगा भी रखी है किसी ने। अब इसके अंदर दोस्तों 3 कनेक्टर हैं, पहला सप्लाई का, फिर ऑडियो आउटपुट का, फिर ऑडियो इनपुट का। अभी हमने ये जो ऑडियो इनपुट का देख सकते हैं, यहाँ पे एक है ब्राउन वाला, एक है ब्लैक सा। तो एक बार देख लेते हैं बैक साइड में। तो देख सकते हैं ये हमारा जो ब्लैक कलर में आ रहा है ना, ये ऑडियो इनपुट का है। तो हम इसको कर लेते हैं यहाँ से एक बार बंद, ठीक है। अब ये जो ब्लैक वाला है ये है हमारा ऑडियो इनपुट का, यानी कि जो इस पे ऑडियो आएगी। और ये है हमारी आउटपुट का, यानी कि जो कार्ड से मेन बोर्ड तक जाएगी। इसको निकाल के एक बार चेक करते हैं यहाँ पे ऑडियो आ रही है नहीं आ रही है। ये देखिए यहाँ पे ऑडियो अवेलेबल है। तो इसका मतलब क्या होगा, जो हमारा यहाँ पे कार्ड है ये कार्ड ख़राब है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इस कार्ड को एक बार हटा करके अपना कार्ड यहाँ पे लगा करके देखते हैं। चलिए हम अपना कार्ड लेके आते हैं। तो हमें अब फिलहाल अपना जो हमने कार्ड लिया ना, इसके अंदर सप्लाई के पॉइंट ये 2 हैं। अब इसके 2 के अंदर यहाँ पे 5 वोल्ट इधर की तरफ है। तो हमें जो है ना अपने ये जो हमने सप्लाई वाले पिन लिए हैं, इसके अंदर हमें अगर हमने डायरेक्ट इसमें ऐसे ही लगा दिया तो ख़राब होने के चांस आएंगे। हमें देखना है 5 वोल्ट वाकई में इधर ही आ रही है क्या। तो अगर हम इस तरह से लगाएंगे ना, तो ये कनेक्टर इस तरह सेट बैठेगा। अब 5 वोल्ट इसकी इधर है और ग्राउंड इधर है। तो अब एक बार हम चेक कर लेते हैं मीटर से, क्योंकि कार्ड लगाते ही ख़राब हो जाएगा अगर दिक्कत हो गई तो एक बार कन्फर्म कर लेते हैं। तो वहाँ पे आप देख सकते हैं प्लस के 5 वोल्ट बिल्कुल सही आ रहे हैं, यानी कि 5 वोल्ट की जो लाइन है वो ऊपर की तरफ ही है। तो 5 वोल्ट लगाने के लिए हम रेडी हैं यहाँ। तो आप देख सकते हैं कार्ड एक ही बार में ऑन हो गया। अब ये आया है एफएम मोड पे, तो हमें इसे करना है एक बार ब्लूटूथ मोड पे। तो ग्राउंड और मोड वाले बटन को यहाँ पे हमें प्रेस करना है। बिना बटन के हम इस तरह से कर सकते हैं। ऑक्स पे गया, अभी ये ब्लूटूथ पे भी आएगा। जब तक ब्लूटूथ पे नहीं आता टच करना है आपको ऐसे ही।
तो ये ब्लूटूथ पे आ चुका है। अब यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है DACL A ग्राउंड और ये DACR। तो ये जो आउटपुट है ना, इन 3 पॉइंट से निकलती है, और ये 3 पॉइंट है हमारे ये वायर। तो चलिए इन्हें लगा लेते हैं यहाँ पर। हमने लगा लिया, आप देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसको कनेक्ट करेंगे किसी एक डिवाइस से और इसमें सॉन्ग प्ले करके देखते हैं। तो हमने यहाँ पे अपना ब्लूटूथ खोला, तो जैसे हमने सर्च किया ना अपना ब्लूटूथ ऑन करके, तो यहाँ पे ब्लूटूथ का नाम आ गया था 3.0। हमने उसको कनेक्ट कर लिया, कनेक्ट हो चुका है। अब एक कोई भी एक NCS का हम सॉन्ग प्ले करके एक बार चेक कर लेते हैं सिस्टम हमारा काम कर रहा है नहीं कर रहा है। तो उसके बाद जो है ना अपना डाल लेंगे कार्ड इसमें। ये देखिए, वॉल्यूम भी काम कर रहा है, ट्रैवल भी काम कर रहा है, बेस भी काम कर रहा है। तो यहाँ पे सॉन्ग भाई ने भी पॉज कर दिया। एक बार इसके आउटपुट का स्पीकर भी चेक कर लेंगे। यहाँ पे आउटपुट का स्पीकर भी लगाएंगे, तो ये वाला आउटपुट स्पीकर एक बार पिनों पे टच करके देखिएगा। हम सॉन्ग शुरू करते हैं फिर से। चलिए, तो हमारा आउटपुट का स्पीकर भी चल रहा है इसके अंदर, और जो इसके अंदर स्पीकर है वो भी चल रहा है। तो हमारा जो सिस्टम है वो बिल्कुल ओके हो चुका है। अब इसे फाइनली जो है ना पैक कर देंगे और हमारा सिस्टम यहाँ पे ओके है। देखा दोस्तों कितनी छोटे छोटे फॉल्ट होते हैं, फॉल्ट बहुत सारे होते हैं। हमने वीडियो में सारी चीज़ों को कवर किया और आपको दिखाया कैसे कैसे ठीक करना होता है। वीडियो अच्छे तो एक लाइक कर देना, और जो चैनल पर नए सब्सक्राइब करना। थैंक यू।